الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. نعي سعادة. يا رسول الله. نعي حيدري. يا عزیزان گرامی، برادران اسلامی اور مسلمانان حسینی، محرم کا انتظار تھا، عشرہ شروع ہوا اور کس تیزی کے ساتھ گزر گیا، آج شب عاشور آ گئی. جن لوگوں کا ایک وجودی رشتہ ہوتا ہے، ان کے لیے صبر کرنا آسان نہیں ہوتا. لیکن بہرحال ہم صبر کرنے پر بھی مأمور ہیں، من جملہ اور فرائض، من جملہ اور واجبات صبر بھی ایک فریضہ ہے، صبر بھی ایک واجب ہے. صبر بھی ایک عبادت ہے. سلسلہ گفتگو آپ حضرات کے ذہنوں میں محفوظ ہوگا. سلسلہ گفتگو کا عنوان تھا حقیقت اور حسین، اور اس عنوان کے لیے جس متن قرآنی کا انتخاب کیا گیا تھا وہ تھا سورہ اخلاص، سورہ توحید. میں اپنے طالب علمانہ اسلوب میں گفتگو کرتا رہا، اور ابھی تک میں نے سورہ کا ترجمہ بھی نہیں کیا. بہت سے مطالب آپ یہ سمجھیں کہ صرف فہرست وار عرض کر دیے ہیں، جیسے فہرست سنائی جاتی ہے.
میں نے ایک فہرست سنائی ہے اور وہ بھی ادھوری ناقص. قرآن مجید کا کوئی بھی مقام پیش نظر رکھا جائے, جیسا کہ میں نے حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام, ارشاد گرامی آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا, آپ نے فرمایا کہ آیات القرآن خزائن العلم, قرآن مجید کی آیتیں تو علم کے خزانے ہیں. فکلما فتحت خزانة فینبغی ان تنظر ما فیها, جب بھی تم کوئی خزانہ کھولو, کسی خزانے کے دہانے تک پہنچو, تو پھر لازمی ہے, ضروری ہے تمہارے لیے کہ دیکھو اس خزانے میں کیا کیا کچھ گنج ہائے گرامایا حق سبحانہ و تعالیٰ نے تمہارے لیے ذخیرہ کر دیے ہیں. تو قرآن کا ہر مقام ایک خزانہ علم ہے. سورہ اخلاص بدرجہ اولا, جسے آپ ہر نماز میں تقریباً پڑھتے ہیں, لیکن آپ کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ کیا کلمات ہیں جو زبان سے ادا کر رہے ہیں. بے پناہ سورہ ہے, ممکن ہو سکا تو کچھ کل کی مجلس میں خلاصے کے طور پہ عرض کروں گا, اور آج بھی جو سلسلہ گفتگو ہے, جو مطالب کل تک گزارش کیے, اس کا تتمہ عرض کروں گا. حقیقت اور حسین اس عنوان کا حق ادا کرنے کے لیے دو مباحث سے گزرنا بہرحال لازمی ہے. ایک یہ کہ ہم حقیقت کو سمجھیں, حقیقت کی تعریف کو سمجھیں, حق کی تعریف کو سمجھیں, اور دوسرے یہ کہ سمجھنے کے عمل کو سمجھیں. جہاں علم کا مسئلہ درپیش ہوتا ہے, اور اسی لیے لازمی طور پر میں نے علم کے مباحث چھیڑے, تھیوری آف نالج کی مشکلات کی طرف اشارے کیے. آپ کے سامنے میں نے گزارش کی کہ علم وجود کی طرح ذو مراتب ہے, یعنی علم کے بھی مرتبے ہیں. دو ضروری مطلب مختصر طور پر اس وقت عرض کروں, یعنی گویا وہ بھی اشاراتی انداز میں. بار بار میں نے عرض کیا, یہ ذہن انسانی کی مجبوری تھی یا ذہن انسانی کی ضرورت کہ جب اس پوری کائنات کو سمجھنے کا مسئلہ درپیش ہوا تو پھر 10 کیٹیگریز آف بینگ کی تھیوری سامنے آئی, مقولات کی بحث سامنے آئی, اور اس میں ایک مقولہ مقولہ جوہر اور باقی تین مقولے مقولات عرضیہ ہیں, سب اعراض ہیں. ایک جوہر ہے, باقی 9 اعراض ہیں. ایک ہے سبسٹنس, باقی 9 ایکسیڈنٹس ہیں. جب میں نے یہ بار بار آپ کے سامنے عرض کیا تو یہ ذہن عالی میں نہ آ جائے کہ حق سبحانہ و تعالیٰ کو جو جستجو کی جاتی ہے, اللہ کی جو جستجو کی جاتی ہے, اسے بھی ہم انہی 10 کیٹیگریز میں کہیں تلاش کریں. خدا نخواستہ یہ ذہنوں میں نہ آ جائے, یہ ذہنوں میں نہ آ جائے.
اس لیے کہ حق سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی اس سب سے بلندتر ہے. ہو سکتا ہے بچے نوجوان مغالطہ ہو جائے انہیں کہ اللہ جوہر ہے. نہیں, حق سبحانہ و تعالیٰ کسی کیٹیگری میں محدود و منحصر نہیں ہو سکتا. یہ سب کیٹیگریز اس عالم کے لیے ہیں, اس کائنات, اس دنیا کے لیے. یعنی گویا وہ دنیا, وہ عالم, وہ کائنات جو سورج کی روشنی میں روشن ہوتی ہے, جہاں تک سورج کی روشنی پہنچ رہی ہے وہاں تک جو کچھ دیکھا جا سکتا ہے اسے 10 کیٹیگریز میں کلاسیفیکیشن اس کی جا سکتی ہے. لیکن اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جو ان 10 کیٹیگریز میں نہیں آ سکتی. یہ علم بھی, یہ تو بالکل ذہن میں راسخ رکھیں کہ اللہ ذات حق سبحانہ و تعالی حقیقت الحقائق, وہ اس سے برتر ہے. وہ نہ جنس رکھتا ہے, نہ فصل رکھتا ہے, نہ جوہر ہے, نہ عرض ہے, نہ اس کی حد ہو سکتی ہے ممکن, نہ رسم. اس کو ہم ڈیفائن نہیں کر سکتے, ڈیفینیشن اس کے لیے کوئی پروپوز نہیں کر سکتے. وہ اس سب سے بلند ہے, بالا تر ہے. جو چیز ذہن میں آ جائے وہ مفہوم بنتی ہے, معلوم بنتی ہے. خدا عالم ہے, ہمارے ذہن کا معلوم نہیں بن سکتا. خدا عین علم ہے اور عالم ہے, وہ ہمارے ذہن کا معلوم اور ہمارے ذہن کا مفہوم نہیں بن سکتا. جو چیز ذہن میں آ جائے وہ خدا نہیں ہو سکتی. اس لیے ناحق حضرات زحمت کرتے ہیں, ناحق زحمت کرتے ہیں, قد و کاوش کرتے ہیں, کہتے ہیں ہماری سمجھ میں نہیں آتا. بھائی خدا تو کہتے ہی اسے ہیں جو آپ کی سمجھ میں نہ آئے. تو کہتے ہی اسے ہیں جو ہماری آپ کی سمجھ میں نہ آئے. جو سمجھ میں آ جائے گا وہ خدا نہیں ہوگا. توجہ فرما رہے ہیں آپ. اور یہاں پر اب ٹھہر کے ایک جملہ عرض کر دوں جو اکثر کہتا رہا ہوں, پھر کہہ رہا ہوں. اس فقیر کا جملہ ہے, اللہ وہ حقیقت ہے, خدا وہ حقیقت ہے, جس کا انکار ناممکن ہے مگر اعتراف مشکل ہے. اعتراف آسان نہیں ہے, اقرار آسان نہیں ہے, اعتراف آسان نہیں ہے. نہ ذہنی اعتبار سے آسان ہے, نہ عملی اعتبار سے. نہ تھیوریٹیکلی آسان ہے, نہ پریکٹیکلی آسان ہے. حالانکہ یہ تقسیم اعتباری ہوگی, یہ تقسیم بالکل اعتباری ہوگی, مگر دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, اگر تھیوریٹیکلی اعتبار سے خدا کے اعتراف کو دیکھنا ہو تو علی کی طرف دیکھیے, اور پریکٹیکلی خدا کے اعتراف کو دیکھنا ہو تو حسین کی طرف دیکھیے. حالانکہ یہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام میں سے ہر ایک تھیوریٹیکلی بھی, پریکٹیکلی بھی, ہر اعتبار سے یہ اہل اللہ ہیں, یہ ارکان توحید حق ہیں, یہ خزینہ دار علوم توحید ہیں. خدا ہماری آپ کی سمجھ میں کب آئے گا جبکہ یہ ہستیاں ہماری اور آپ کی سمجھ میں نہیں آ سکتی.
सलावात पढ़ते हुए आगे तशरीफ लें। इस गुंबद बेदर में, इस खाकनाए दहर में, इस ज़मीन के ऊपर, इस आसमान के नीचे कौन है जो ये कह सके कि हम अली को समझ सकते हैं? कौन इतना बड़ा दिल और दिमाग रखने वाला है जो ये दावा कर सके कि अली इब्ने अबी तालिब को समझ सकते हैं? नहीं मिलेगा सब। आप हरगिज़ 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 सद हज़ार बार हरगिज़ इसे ख़तीबाना मुबालिगाना समझिएगा, इसे शायराना मुबालिगाना समझिएगा। यह है सच्चाई। और इसी तरह जब गोद के पाले अली को नहीं समझ सकते तो जिस गोद में अली पले हैं उस मोहम्मद को क्या समझ सकते? सल्लल्लाहु अलैहि बुलंद रुतबा है मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहरहाल तो ये जो हकीकतें इस कायनात में नजर आती हैं, जमीन आसमान चांद सूरज सितारे और मुख्तलिफ अशिया, इनके दरमियान आसमानों जमीनों के दरमियान जो चीज़ें हैं, इनको 10 कैटेगरीज ऑफ बीइंग में अरिस्टोटल ने अरेंज कर दिया समझने समझाने के लिए। इसमें जो हमारा इल्म है, हमारा इंसान का ये इल्म है जिसके 5 या 6 मरातिब की तरफ कल इशारा किया था। मैंने कहा था इल्म का एक रुतबा यह है कि वो जौहर भी है, सब्सटेंस भी है। इल्म का एक मर्तबा वो है कि वो एक्सीडेंट है, लेकिन कौन सा क्वालिटी, कैफ, कैफ नफसानी। जब सूरतें अशिया की जहन में आती हैं तो वो मकूले कैफ में होती हैं, क्वालिटी हैं। अल्लामा फखरुद्दीन राजी बहुत बड़े मंतकी थे, वो भी उनका ख़ास नज़रिया है कि इल्म मकूले कैफ से नहीं बल्कि मकूले इजाफा से, यानी रिलेशन, एक्सीडेंट ऑफ रिलेशन। उन्हें क्या मुगालता हुआ, कहाँ मुगालता हुआ, कुछ लोग उसे मुगालता कहते हैं, कुछ लोग उसकी तावील करते हैं, वो बहस है पूरी। लेकिन बहरहाल इल्म का एक रुतबा वो है जो हम तस्लीम कर लेते हैं कि रिलेशन। एक इल्म का रुतबा वो है कि जो एक्शन है, और एक इल्म का रुतबा वो है जो अफेक्शन या पैशन है। ये सब फिलोसफिकल टर्मिनोलॉजीज हैं और लॉजिक में हैं। इसको हमारे बुलंद हिम्मत जवान सुन के भुला न देंगे इंशाअल्लाह। इस सब पर मुतालआ कीजिएगा। और जो मैंने कहा कि इस पूरे अशरे में मैंने कुछ नहीं बयान किया है, सिर्फ फहरिस्त सुनाई है आपको, ये फहरिस्त पूरे साल भर का होमवर्क है आपके लिए, साल भर का होमवर्क है। किसी भी प्रोफेशन में हो आप, थोड़ा थोड़ा रोज़ पढ़ते रहिए, सर्च कीजिए, और अगर मुश्किल दरपेश हो तो इस तालिबे इल्म से मुबाहसा भी करते रहिए, ईमेल के ज़रिए से, किसी भी ज़रिए से। अगर आपका कोई सवाल आएगा तो ज़रूर इंशाअल्लाह उसका जवाब दिया जाएगा, अगर मेरे मौजू से मरबूत होगी बात। आज तेज़ी के साथ एक बात की तरफ और इशारा कर दूँ और फिर आगे बढ़ूँ। इल्म की तकसीमात या इल्म के मरातिब में एक इस्तिलाह और आती है जो मुश्तरक है। देखिए, इस सबसे फ़ज़ाइल जुड़े हुए हैं। ये ख्याल है कि मैं फजीलतें पढ़ने के लिए मुकदमे और तमहीद के तौर पर यह मबाहिस पेश करता हूँ। मकसद ये नहीं है कि मैं मदरसे के मबाहिस ला के आपको सुना दूँ।
एक इस्तिलाह है जिसे कहते हैं इल्म इजमाली और एक इस्तिलाह है जिसे कहते हैं इल्म तफसीली। ये इस्तिलाह इल्म इजमाली और इल्म तफसीली की दो इल्मों में बिल्कुल मुतजाद मानी रखती हैं। एक है इल्म उसूल फिक्ह जूरिस्प्रूडेंस, इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस बहुत अजीम इल्म है, शौक दिलाऊंगा मैं कि जवानों को कोशिश करनी चाहिए, ख़ास तौर से जिन लोगों की फील्ड लॉ है, चाहे वो आप किसी लॉ में काम कर रहे हो, इंटरनेशनल लॉ में काम कर रहे हो, अगर आपने उसूल फ़िक़्ह इस्लामी को अच्छी तरह पढ़ा तो ये वो इल्म है जो कानून बनाने का हुनर सिखाता है, कानून बनाने का सलीका अता करता है, कानून बनाने के लिए मंतकी इल्मी फितरी हकीकी बेसिस फराहम करता है। हवाए नफसानी की बुनियाद पे कानून बनाना नहीं सिखाता। वहशी कवानीन नहीं सिखाता। ये आकल मंतिक फितरत और हक व हकीकत की बुनियाद पर कानून साजी के उसूल अता करता है, उसे कहते हैं इल्म उसूल फिक्ह। बताइए ये पैगाम इस मिंबर से दिया जाए या ना दिया जाए। दुनिया आज सरगर्दा है कानून साजी के मामले में और गैर फितरी कवानीन रोजाना बनाए जा रहे हैं, चाहे वो हिंदुस्तान हो और चाहे दूसरे ममालिक, गैर फितरी कवानीन, वो कवानीन जिन्हें जानवर भी नहीं बरतते। मैं अर्ज कर रहा हूं, जंगल के जानवर भी जिन कवानीन पर अमल नहीं करते, उन कवानीन को इंसानी मुआशरे में इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। तवज्जो है, नारे हैदरी, नारे हैदरी, सल्लल्लाहु मुहम्मद व आले मुहम्मद। अब इशारा काफ़ी है, इससे ज़्यादा वजाहत मैं कर नहीं सकता मेंबर पर कि जंगल के जानवर भी जिन कवानीन पर अमल नहीं करते उनके आसन वो कानून नहीं, इसलिए कि खिलाफ फितरत है, नेचर के खिलाफ है, फितरत के खिलाफ है। उसे हमारे यहाँ अदालतें, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, क्या सुप्रीम है माशाल्लाह, वो उसे कानून बना देते हैं। और जब शरीयत की बात की जाती है तो कहते हैं ये ट्रेडिशनल चीज़ें हैं, इनकी कोई इल्मी अहमियत नहीं है। इल्म कानून अगर सीखना हो दुनिया को तो फिक्ह इस्लामी से सीखें, और इसका इद्दआ मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं दावा नहीं कर रहा हूँ, खुद इस मुल्क के, यूके के और अमेरिका के मुख्तलिफ बड़े हिस्टोरियंस और बड़े फिलोसोफर्स और बड़े लॉ मेकर्स ने इस बात पर का एतराफ किया है कि इस्लामिक शरिया और इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस ये वो है जिसने इंसानी मुआशरे में, पूरी दुनिया में, इंसानी मुआशरे में, ह्यूमन हिस्ट्री में एक लॉजिकल लीगल सिस्टम को डेवलप करने में मदद दी है। तो जो चीज लॉजिकल लीगल सिस्टम को डेवलप करने में मदद कर चुका है उसे आज रिजेक्ट कर रहे हैं आप, और वो कानून जो वहशी दरिंदे जानवरों के यहां भी राइज नहीं है उसे आप इंसानी मुआशरे में इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। यह है 21वीं सदी काले झूठ की सदी। सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। इंसानियत कराह रही है, खुदा की कसम इंसानियत कराह रही है, इंसानियत कराह रही है, ज़मीर इंसानियत मजरूह है, ज़िंदगी मजरूह है, अकदार इंसानी, ह्यूमन वैल्यूज़, उनमें जो शिकस्त व रेख्त का सिलसिला जारी है, अब उसमें वो अनासिर, वो एलिमेंट्स शामिल होते चले जा रहे हैं कि हैरत होती है। बहरहाल तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि एक है इल्म, इल्म उसूल फ़िक्ह,
एक हवाला दे दूं, याद रह जाएगा। यही जिस वक्त अंग्रेज़ों की हुकूमत थी बर सग़ीर पर, इंडियन सब कॉन्टिनेंट, जब इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश ये सब अलग अलग नहीं हुआ था, जब इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी का कदम वहाँ पहुँचा और हुकूमत शुरू की, तो उस वक्त जो पुराना ट्रेडिशनल एजुकेशन सिस्टम था उसको सबसे पहले उन्होंने तोड़ दिया। और कम से कम 50 साल ऐसे गुजरे कि इतनी बड़ी आबादी और इतने बड़े मुल्क में कोई एजुकेशन सिस्टम मौजूद नहीं था सरकारी तौर पर, और जो गैर सरकारी इदारे थे उनको ख़त्म कर दिया गया था। 50 साल, आधी सदी, इसके क्या मानी है? यानी कम से कम दो और ज़्यादा से ज़्यादा तीन नस्लें जहालत के मुहीब तारीक जालिम साए में परवान चढ़ी। और उसके बाद जो एजुकेशन सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया वो इंसानी अकदार, इलाही अकदार, खुद इल्मी अकदार या नॉलेज ओरिएंटेड नहीं था, पॉलिटिक्स ओरिएंटेड था। जैसे आज यूनिवर्सिटीज़ में क्या पढ़ाया जा रहा है, नॉलेज मिल रही है यूनिवर्सिटीज़ में, विजडम मिल रही है यूनिवर्सिटीज़ में, अब मौजू बिल्कुल ही बदल जाएगा। लेकिन बहरहाल ये शबें, ये लम्हात बहुत अहम हैं, आप सब गोश बर आवाज़ हैं, इसलिए मैं वो आवाज़ें आप तक पहुँचाना चाहता हूँ जो आपकी ज़िंदगी और आपके मुआशरे और आपके मुस्तकबिल को संवार सकें और इश्तेहबाहात और मुगालितों को दूर कर सकें। बहरहाल उस वक्त जब दोबारा एजुकेशन सिस्टम एक बनाने की कोशिश की गई, जो पॉलिसी बनी एजुकेशन की, उस पॉलिसी में लिखा गया था, रिटन, मुसलमानों को इल्म फिक ना पढ़ाओ, इसलिए कि इल्म फिक पढ़कर ये कौम महकूम नहीं बन सकती, हुक्मरानी सीखती है। फिक, फिक, इल्म फिक ना पढ़ाओ। क्यों? आज भी हर तरफ आप देखेंगे आपके मुआशरे में जगह जगह ऐसे लोग प्लांट किए जा रहे हैं जो उलमा, फुकहा, फिक, इल्म फिक, फकीह, मुज्तहिद, इसके खिलाफ आवाज़ें उठा रहे हैं। क्यों? सलावात पढ़ते हुए जरा आगे तशरीफ ले आए मिंबर की तरफ। प्लीज जो लोग बिल्कुल पीछे बैठे हैं वो लोग भी बिल्कुल पीछे वाले थे, थोड़ा थोड़ा सा आगे हो जाएं इस तरफ की तरफ, अभी काफी जगह है। आज ये एक दिन की और जहमत है, माजरत, थोड़ा थोड़ा सा आप लोग आगे आ जाएं प्लीज, इस तरफ भी, और ये इधर वाले जो है थोड़ा थोड़ा सा राइट की तरफ अगर हो जाए, कि रास्ता हो जाए तो पीछे तक लोग चले जाएंगे। मोहम्मद एक बुलंद सलावात भेज दें मोहम्मद। तो ये बात ज़हन आली में महफूज रहे, आज भी कुछ नहीं, फतवे में इख्तिलाफ़ हो जाता है या कोई बात, कोई हुक्म फ़कीह की तरफ से आता है या मुज्तहिद की तरफ से आता है, मरजे तकलीद की तरफ से आता है, तो उसकी मुखालिफतें करते हैं वो लोग जो लफ्ज़ फ़िक्ह को सही तलफ़ुज़ भी नहीं कर सकते, लफ्ज़ फ़िक्ह को सही प्रोनाउंस नहीं कर सकते, फ़िक्ह लिख नहीं सकते। उन्हें अगर कहिए कि अंग्रेज़ी रोमन में फ़िक्ह लिख दीजिए तो उन्हें मालूम नहीं कि एफ़ आई के बाद क्यू लिखेंगे या के लिखेंगे।
और ज्यादा सही और एक्यूरेट क्या होगा, एफ के बाद आई लिखेंगे या ई लिखेंगे? जाहिल मुतलक, जाहिल महज, जाहिल मुरक्कब, जड़ीले जाहिल, जिनका जहल किसी भी छुरी से कट नहीं सकता। एतराज किस पे कर रहे हैं? मर्जे तकलीद पर, वली फकीह पर, उलमा पर, फुकहा पर, स्कॉलर्स पर। क्या मरज है माशाल्लाह। ये मरज यूं ही नहीं पैदा होता है। आपको मालूम होना चाहिए कि 21वीं सदी की जालिम सियासत पूरी पूरी नेशंस को, पूरे पूरे मुल्कों को, पूरे पूरे इलाकों को तबाह करने के लिए यूं ही वायरस फैला देते हैं। बीमारियां, तो वो जहनी बीमारियां भी तकसीम करते हैं और जिस्मानी बीमारियां भी। बहरहाल, तो ये पॉलिसी में रिटन मौजूद है। जाइए ब्रिटिश लाइब्रेरी में बैठ के तहकीक फरमा लीजिए। इल्म फिक्र मुसलमानों को ना सिखाओ, ये इनके निसाब तालीम से निकाल दो, खारिज कर दो, इसलिए कि फिक्र सीखने के बाद ये कौम हुक्मरा बन सकती है, महकूम नहीं रह सकती। फिक्र वो इल्म है जो कानून साजी सिखाता है, जो मुआशरे को मुनज्जम करना सिखाता है। मैंने अपनी इन आंखों से अल्फाज पढ़े हैं तब कोट कर रहा हूं। किसी अखबार की खबर की बुनियाद पर नहीं। तो बहरहाल, मैंने इशारा किया कि आपको ज़ौक दिला रहा हूँ, शौक दिला रहा हूँ, इसलिए कि आप इल्म उसूल फिक्र भी अगर मैं मिंबर पर और वो भी शब आशूर जिक्र कर रहा हूँ तो इसलिए कि ये मीरास हुसैनी है, ये मीरास अलवी है, ये मीरास मुहम्मदी है, ये मीरास मुस्तफ़वी है, ये मीरास कुरानी है। इल्म उस फिक्र की बुनियाद किस पर है? ज़्यादातर उसूल फिक्र, कानून बनाने की मंतिक, उसूल फिक्र। तो एक तसव्वुर इल्म इजमाली और इल्म तफसीली का उसूल फिक्र में है, और एक तसव्वुर इल्म इजमाली और इल्म तफसीली का फलसफे और इरफान में है। बस गुफ्तगु को अपनी मंजिल पे, अपने मरकज पे ले आया, अपने महबर पर। इल्म की जो और तकसीमें हैं, इल्म के जो मरातिब हैं, उनमें मैंने अर्ज किया, इल्म हुजूरी, इल्म हुसूली, इल्म फ़िअली, इल्म इन्फ़िआली, ये सब तकसीमात गुजर गई। मैं कल अर्ज कर चुका हूँ कि इल्म फ़िअली की अहमियत क्या थी। अगर इल्म फ़िअली होगा तो खारिज में आप मालूम को ईजाद कर सकेंगे, अपने जहन के खारिज में इस ज़मीन पर आप मालूम को ईजाद कर सकेंगे। मुझे इस मौके पर अपने बिरादर मुअज़्ज़म मरहूम मग़फ़ूर हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद ज़ीशान हिदायती साहब बेख्तियार याद आ गए। इस वक्त जब हम लोग इब्तदाई किताबें आपस में मुबाहसा करते थे इल्म कलाम की, तो उनका ये जुमला था कि जितने मुअज़ज़ात अम्बिया और अइम्मा के हैं, तमाम मुअज़ज़ात सिर्फ इल्म का के मज़ाहिर हैं, इल्म मासूम के मज़ाहिर हैं मुअज़ज़ात। ये मुअज़ज़ा, ये जुमला जहन में रहे, इल्म मासूम के मज़ाहिर हैं सब के सब मुअज़ज़ात। तो इल्म फ़िअली होगा और नफ्स कवी होगा तो मुअज़्ज़ नुमा होगा। रसूल कैसे मुअज़्ज़े दिखाते थे? अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम कैसे मुअज़्ज़े दिखाते थे? इमाम हसन, इमाम हुसैन किस तरह मुअज़्ज़े दिखाते थे? इल्म था, हक का इल्म हुजूरी था, इल्म इल्म फ़िअली था, नफ्स पाक और कवी था। तो फिल वाक़े हज़रत हक सुबहानहू व तआला की तरफ से वो मलका और वो इज़्न हासिल था कि ये अपने इरादे कुन फयकूनी से जो चाहते थे दिखा। अच्छा, मासूम शनासी पर काम नहीं हुआ है जिस तरह होना चाहिए।
मासूम शनासी का इल्म आम नहीं हुआ है जिस तरह होना चाहिए। मासूम की पहचान क्या है? मासूम कहते किसे हैं? मासूम मासूम कैसे होता है? इल्म और इस्मत का रिश्ता क्या है? तो ये जो इल्म की तकसीमात हैं, इल्म हुजूरी, इल्म हुसूली, इल्म फ़िअली, इल्म इन्फ़िअली, अब आज एक चीज़ की तरफ और इशारा कर दूँ, इल्म इजमाली और इल्म तफसीली। इल्म इजमाली और इल्म तफसीली की ये इस्तिलाहें दोनों, ये टर्मिनोलॉजीज़ उसूल फ़िक्ह में भी इस्तेमाल होती हैं और इल्म फ़लसफ़ा और इरफान में भी, लेकिन दोनों में बिल्कुल बरक्स हैं। उसूल फ़िक्ह में इल्म इजमाली का रुतबा बहुत कम है, इल्म तफसीली का रुतबा बुलंद है। असलन इल्म इजमाली उसूल फ़िक्ह में बहुत कम रंग है, यानी इल्म इजमाली असल मुश्किल से उसको इल्म का रुतबा करार दे सकते हैं। अब मैं मिसाल भी दे दूं ताकि बहुत उलझी ना रहे बात, हालांकि वक्त सर्फ होगा इसमें, लेकिन बहरहाल बिल्कुल तिश्ना ना रहे बहस। उसूल फ़िक्ह में इल्म इजमाली किसे कहते हैं? उसूल फ़िक्ह में इल्म इजमाली ये है कि फ़र्ज़ कीजिए कि यहाँ पर या किसी मस्जिद में आप तशरीफ़ ले जाएं और उस मस्जिद में वज़ू के लिए 8-10 गिनती के लोटे रखे हुए हैं, बदने पुराने ज़माने के। मस्जिदों में कहाँ तरक्की हुई है अभी इतनी। और उसमें शुभा ये हो गया कि इनमें से किसी एक लोटे में जो पानी है वो वज़ू के लायक नहीं है, ताहिर नहीं है। ये 8 लोटे या 4 लोटे जो रखे हैं, इनमें से किसी एक में, ये इल्म इजमाली, यानी इनमें से किसी एक में, तफसील नहीं मालूम कि इसमें या इसमें या इसमें या इसमें। मिसाल दे रहा हूँ अधूरी मिसाल ताकि वक्त भी ज़्यादा सर्फ ना हो, इसलिए कि उसूल फ़िक्ह और फ़िक्ह की क्लास तो है नहीं। इल्म तफसीली क्या है? जब यही इजमाल दूर हो जाए वो तफसील है, तो असल में वही इल्म है। हमें इल्म हासिल हो जाए कि भाई ये लोटा जो है, ये ज़र्फ़ जो है, इसमें पानी वज़ू के लायक नहीं है, बाकी सब ताहिर, मसला हल हो गया। लेकिन जब तक नहीं मालूम, बस इतना मालूम है कि ये 4 में से एक, अब उसमें भी शुबह महसूरा और गैर महसूरा की बहस होती है कि अगर गिनती ही के 4 हैं तो फिर 4ों से इज्तिनाब लाजिम है। ये नहीं कहेंगे कि अब चूंकि नहीं मालूम तो चलिए काम चला लीजिए किसी से भी, नहीं, चूंकि मालूम है ये 4, इन 4ों में से कोई एक बहरहाल नजिस है तो 4ों से परहेज ज़रूरी है। तवज्जो है, क्या फ़िक्ह की लताफत है, क्या फ़िक्ह की निफासत है, क्या फ़िक्ह की बुलंदी है। जहाँ भी शुबहा हो महसूर और मालूम हो कि इन चंद में से एक बहरहाल नजिस है, वहाँ उन सब से इज्तिनाब कीजिए। इस्तिफादा उसी से किया जाएगा जहाँ पूरा यकीन हासिल हो कि ये मुकम्मल तौर पर ताहिर है। सलावात पढ़ते हैं मोहम्मद वाले। कहाँ से गुफ्तगू गुजर रही है, कहाँ कहाँ से गुफ्तगू गुजर रही है, हैं? तो ये इल्म इजमाली और इल्म तफसीली है फ़िक्ह और उसूल फ़िक्ह में। फ़िक्ह में इल्म इजमाली असलन बहुत कम रंग है, उसे इल्म कह नहीं सकते, शुबा है। और इल्म तफसीली दरअसल इल्म है। फ़लसफ़े और इरफान में इसके बिल्कुल बरक्स है। अगर फ़लसफ़े के मतन में इल्म इजमाली लफ्ज़ आ जाए तो फ़लसफ़े में इल्म इजमाली बलंतर है इल्म तफसीली से, बिल्कुल बरक्स है। उसी तरह बस एक जुमले में आपका ज़ौक़ कबूल कर लेगा, इसी को तो कहते हैं फ़ज़ाए मजलिस।
कोई बहुत लंबी चौड़ी इबारत हो, उस इबारत को फिजिकली मुख्तसर करना चाहें, कैसे मुख्तसर करेंगे? अरबी के 28 हरूफ हैं, ये सब के सब हरूफ किससे बने हैं? नुक्तों से। नुक्तों की एक खास तरतीब है तो अलिफ वजूद में आ गया, नुक्तों ही की एक खास तरतीब है तो बे वजूद में आ गया, नुक्तों की एक खास तरतीब है जीम वजूद में आ गया। जितने हरूफ हैं वो नुक्तों के इत्तिसाल से बने हैं, इसलिए अगर तमाम हरूफ को समेटना हो तो एक नुक्ते में सिमट आएंगे। ये एक नुक्ता जब इसे तफसील के साथ बढ़ाया जाएगा तो पूरी लौह सामने आ जाएगी। इसीलिए कहा गया कि फिक्ह इल्म हिकमत में, इल्म इरफान में, इल्म इजमाली का रुतबा बुलंद है, इसलिए कि जहां इल्म इजमाली होगा उसी से तफसील वजूद में आती चली जाएगी। बाकायदा ये इल्म हिकमत इस्लामी में, इल्म फलसफा में ये चीज साबित है, इल्म इरफान में ये चीज साबित है कि इल्म इजमाली का रुतबा बुलंद है इल्म तफसीली से। चूंकि ऐसा था और ऐसा है, इसीलिए कहने वाले ने कहा कि जो कुछ कुल कुरान में है वो सूरह हम्द में है, जो कुछ सूरह हम्द में है वो बिस्मिल्लाह में है, जो कुछ बिस्मिल्लाह में है वो बाए बिस्मिल्लाह में है, और जो कुछ बाए बिस्मिल्लाह में है वो तो उस नुक्ते में है। और वो नुक्ता भी कौन है? बहुत से हजरात हैं जो इस तरह की रिवायतों को बेचारे कबूल नहीं कर पाते, तो आप बेचारे ही हैं और क्या कहा जाएगा। मैं हमदर्दी से कह रहा हूं, तहकीर के लिए नहीं। अल्फाज में कुछ नहीं होता, नियतों में सब कुछ होता है, नियतों में होता है। मेरी नियत तहकीर या तजहीक की नहीं है, हमदर्दी है। बेचारे हैं, नहीं समझ में आती बात, न कुरान के नुक्ते समझ में आते हैं न अली के रुतबे समझ में आते हैं। परवरदिगार आपके ज़ौक़े सलीम को और मुस्तहकम से मुस्तहकम तर फरमाए। तो बहरहाल इल्म इजमाली और इल्म तफसीली की तरफ भी इशारा हो गया कि फ़िक्ह में, उसूल फ़िक्ह में इल्म इजमाली इल्म तफसीली कुछ और है, फ़लसफ़े में, हिकमत में, इरफान में इल्म इजमाली और इल्म तफसीली कुछ और है। फ़लसफ़े और इरफान में इल्म इजमाली का रुतबा इल्म तफसीली से बुलंदतर है। इल्म इजमाली जिसके पास हो वहीं से तफसील वजूद में आती है, वहीं से तफसील वजूद में आती है। और जहाँ इल्म होता है इल्म फ़िली और नफ्स कवि होता है, वो जो चाहे खारिज में वजूद में ला सकता है। जो लोग कल नहीं थे मजलिस में, बस एक एक जुमले में मिसाल देकर आगे बढ़ूं और माल मजलिस की तरफ लेकर आपको चलूं। मैंने अर्ज़ किया था कि शायर शेर कहता है, ये शेर पहले से कहीं मौजूद होता है? नहीं। आर्टिस्ट कोई आर्ट तख्लीक करता है,
पेंटर, नक्काश, मुसव्विर, आर्टिस्ट, कोई पेंटिंग बनाता है, कोई तस्वीर बनाता है, कोई नक्श बनाता है, कोई मुरक्का तख्लीक करता है, ये कहाँ कहीं है खारिज में? और मुनफरिद होता है, यानी कायनात में दूसरी उसकी कोई मिसाल मौजूद नहीं होती, तभी तो आप उसे दाद देते हैं, इनाम देते हैं, सदाइश करते हैं। ये किस बुनियाद पे बना रहा है? इसके पास इल्म है, उसकी बुनियाद पर बना रहा है। तो कुछ वो हैं कि जो खारिज में जो मालूमात हैं, जो ऑब्जेक्ट्स खारिज में हैं, वजूद रखते हैं फील्ड में, हस्ती में, जमीन पर, उनको देखकर इल्म हासिल करते हैं। यानी गोया कुछ वो हैं जो मालूम को देखकर इल्म की तस्वीर उतारते हैं, जो तस्वीर उतारते हैं उसी को इल्म समझते हैं। कुछ वो हैं जिनके पास इल्म है, उसकी बुनियाद पर वो चीज़ें तख्लीक करते हैं। दोनों क्या एक ही रुतबे में? ये दोनों एक रुतबे में नहीं है। एक वो जो खारिज से मालूम के जरिए से इल्म हासिल करे, और एक वो जिसके इल्म के जरिए से मालूम वजूद में आए, ये दोनों एक रुतबे में नहीं हो सकते। और मुसलमान दावा करता है मोहम्मद हमारे जैसे थे, अंबिया हमारे जैसे थे, मासूमीन हमारे जैसे थे। और हमारे आप कहां कहां से गुफ्तगू गुजर रही है। तो जहां इल्म होता है, और खुदा दाद इल्म हो, अभी तो उस इल्म की बात ही नहीं हुई जिसे इल्म लदुन्नी कहते हैं, इल्म हुजूरी, इल्म हुसूली, इल्म लदुन्नी, इल्म लदुन्नी। ये मर्तबा अभी, अब वक्त नहीं है कि मैं अर्ज कर सकूं, लेकिन इल्म लदुन्नी ये इस्तिलाह खास कुरानी इस्तिलाह है। और याद रखिए कि जिनको अल्लाह ने इल्म लदुन्नी दिया हो, उनका ये रुतबा होता है कि उनकी बातें मूसा जैसे नबी की भी समझ में नहीं आती आसानी के साथ। ये कुरानी हकीकत है। तो अब मैं अर्ज करूं मुसलमानों, जिसके पास इल्म लदुन्नी हो, अगर उसे मूसा भी ना समझ पाए, तो अली को तुम कैसे समझ सकोगे? ना मोहम्मद, ना अली, ना हसन, ना हुसैन, ना जहरा, जहरा सलामुल्लाह अलैहा। उनका मकाम इल्मी, उनका मर्तबा इल्मी कौन समझ सकता है? उनकी शख्सियत का जाहो जलाल कौन समझ सकता है? उनकी शख्सियत का जमाल व जलाल कौन समझ सकता है? लेकिन बहरहाल आज चूँकि शब आशूर है, इसलिए बस चंद फ़िक्रे अर्ज़ करूँगा कि अगर हकीकत तक पहुँचना है और हक तक पहुँचना है, क्योंकि इससे पहले वो शेर मैं दो एक मरतबा पढ़ चुका हूँ, तो इसलिए चाह नहीं रहा था कि पढ़ूँ, लेकिन शेर इतना अच्छा है कि जी चाहता है पढ़ने का। और वो शेर है मरहूम मकूर सैयद नवाब अफसर लखनवी का, कि हर एक जहन में है कुछ ना कुछ तसव्वुर हक, हर एक जहन में है कुछ ना कुछ तसव्वुर हक, हम उस तसव्वुर हक को हुसैन कहते हैं। हर एक जहन में है कुछ ना कुछ तसव्वुर हक, हक का तसव्वुर, हकीकत का तसव्वुर है जहन में, है हर फर्द बशर के जहन में, हम उसका नाम हुसैन रखते हैं। क्यों? इसलिए कि हमने हुसैन अलैहिस्सलाम में वो चीज़ें देखी कि हुसैन ने अपने वजूद से, अपने कलिमात से और अपने मुअजजात से
हमें हक का इल्म हुजूरी अता किया है। काश ये जुमले महफूज रह जाएं और काश इस पर बहस हो। एक उसूल लेके जाइए आज, अंबिया अल्लाह की तरफ से आने वाली हुज्जतें, अल्लाह की तरफ से आने वाले रहबर मुअज्जे दिखाते हैं। क्यों? असल मुअज्जे का फलसफा ये है कि मखलूक को खालिक का हुजूरी इल्म हासिल हो जाए। मुअज्जा देखकर जो इल्म हासिल होता है वो इल्म हुसूली नहीं है, वो इल्म हुजूरी है, और वही ईमान की बुनियाद बनता है। तो हमने सरकार सैयदुश्शहदा अबू अब्दुल्लाह अल-हुसैन अलैहिस्सलाम के भी मुअज्जे तारीख में मौजूद हैं, हदीस के दामन में मौजूद हैं। उन लोगों ने जिन्होंने ख़ास तौर से मुअज्जात मासूमीन और अम्बिया को जमा किया है उनकी किताबों में मौजूद हैं। बहस करने वाले बहस करते रहेंगे, मगर जो चीज़ें सही हैं साबित हैं, और वो सही हैं और साबित हैं बचपन से, जब से आगोश जहरा में और आगोश मुस्तफ़ा में और आगोश मुर्तज़ा में हुसैन आए, तब से हुसैन के मुअज्जात का ज़ुहूर शुरू हो गया। क्या अजमत होगी उस बच्चे की जहाँ नाना भी साहिब एजाज है, बाबा भी साहिब एजाज है, माँ भी साहिब एजाज है, भाई भी साहिब एजाज है, इतने साहिब एजाज के होते हुए उसका मुअज्जा भी जाहिर हो रहा है। क्या अजमत है, क्या अजमत है! नाना साहिब एजाज, बाबा साहिब एजाज, मादर गिरामी साहिब एजाज, भाई साहिब एजाज, हर तरफ मौजिज नुमा मौजूद हैं, फिर भी हुसैन के मौजजात हैं जो नुमाया होते चले जा रहे हैं। इस हुसैन के हवाले से हक और हकीकत तक न पहुंचेंगे तो किसके हवाले से पहुंचेंगे? चाहे वो बचपन में फरिश्तों का आना हो, चाहे वो फितरुस का आना हो, चाहे वो दरदाइल का आना हो। जिनकी समझ में नहीं आती ये बातें, उन्हें खसूसी क्लासें लेने की जरूरत है। आज अब इस पर बहस की गुंजाइश नहीं, मैं सिर्फ हवाला देते हुए आगे बढ़ रहा हूँ। हुसैन का बचपना है, विलादत हुई है, विलादत हुई है और करामात और बरकात और मौजजात के इजहार का सिलसिला शुरू हो गया। और सबसे पहले फायदा उठाने वाले कौन है? जमीन वालों से पहले आसमान वाले फायदा उठा रहे हैं, बस हुसैन उसका नाम है। पहचान लीजिए हुसैन को, पहचान लीजिए हुसैन इब्ने अली किसका नाम है, पहचान लीजिए हुसैन इब्ने फातिमा किसका नाम है, पहचान लीजिए इस फर्जंदे रसूल को, इस सिप्त वफी को। जमीन वालों से पहले आसमान वाले फायदा उठा रहे हैं, और उसके बाद ये पैकरे मौजिज नुमा नश्व नुमा पाता है। हुसैन बड़े होते हैं तो फिर वो मंजिल आती है कि जब अभी फरिश्तों को सिर्फ बालों पर लौटाए हैं, लेकिन एक वो मंजिल आती है कि जब हुसैन का बचपन का दोस्त हबीब हुसैन के इश्तियाक में अपने बाला खाने से गिरकर मर जाता है, और हुसैन मेरे दोस्त हबीब कहकर पुकारते हैं और वो जी उठता है। ये हुसैन है, मुस्तफा बैठे हैं और हुसैन मुर्दे को जिंदा कर रहे हैं। ये हुसैन है, ये हुसैन आगे बढ़ते हैं, और एक मंजिल वो आती है कि जब कैसे कैसे मराहिल आए हैं जरा जब्त कर लीजिए।
जी मेरा भी चाह रहा है कि बस अब गिरिया करूं, मातम करूं, लेकिन ज़रा सब कर लीजिए, इसलिए कि पूरा अशरा गुजर गया, मैं फ़ज़ाइल कहाँ पढ़ सका, मैं तो मुकदमात की बहसें, तमहीदी बहसें गुजारिश करता रहा, और वो भी मकसद ये था ताकि हमारी और आपकी फिक्री जिहतें रोशन हो जाए। यह हुसैन है और गालिबन आका हुसैन की इमामत का ज़माना है। मालूम है कि आका हुसैन ने 7 बरस आगोश नबूवत में गुजारे, 30 बरस अपने बाबा के साथ गुजारे, 10 बरस अपने बड़े भाई इमाम हसन के साथ गुजारे। हर दौर में एक ख़ास खसूसियत रही, हर दौर में मौजज़े दिखाए हैं, मगर कुछ मौजज़े वो हैं जो इमाम हुसैन ने अपनी इमामत के ज़माने में दिखाए हैं। अजीब अजीब मौजज़े हैं। वक्त नहीं है कि मैं गुजारिश करूँ, बीमारों को शफा देने से लेकर, मुर्दों को ज़िंदा करने से लेकर, बच्चों को गोया करने तक, ये यूसुफ़ ज़हरा है, ये यूसुफ़ कनान नहीं है, ये यूसुफ़ याकूब नहीं है, ये यूसुफ़ मुस्तफ़ा है, ये यूसुफ़ ज़हरा है। कहते हैं आका, एक मरतबा गुजर रहे थे, कुछ लोग आ गए, आका बड़ी मुश्किल है। क्या मुश्किल है? क्या ये बच्चा है? नौजायदा बच्चा, ये माँ है, ये इसका शौहर है। ये एक शकी शख्स आ गया है, ये कह रहा है ये बेटा मेरा है, घर उजड़ जाएगा, तबाही आ जाएगी, फैसला कैसे किया जाए? क्या अच्छा, उस खातून से, उस औरत से मुखातिब होके कहा, ये किसका बच्चा है? कहा खुदा की कसम ये मेरे शौहर का बेटा है, ये इसको मैं जानती भी नहीं, इसे पहचानती भी नहीं, ये इल्ज़ाम तराशी कर रहा है। देखिए आप का लहजा बदल गया, का कबल इसके परवरदिगार तुझे रुसवा करे, सच का एतराफ कर ले। इसके मानी क्या है, ये कहने के मानी क्या है कि हुसैन उस बाप का बेटा है जो मैदान जंग में भी सामने आने वालों की पेशानी देखकर बता देता है कि कयाम कयामत तक इसकी नस्ल में मोमिन पैदा होने वाले हैं या मोमिन पैदा होने वाले हैं। ये उस नाना का नवासा है, और सिर्फ नवासा नहीं है बल्कि उसका रूहानी, मानवी, इल्मी, मजहबी, दीनी, इलाही जानशीन है, जिसने मिंबर पर कहा था कि पूछ लो मुझसे जो कुछ पूछना चाहो और मैं तुम्हारे अनसाब से और असलाब से वाकिफ़ हूँ, तुम्हारी पुश्तों से भी वाकिफ़ हूँ, तुम्हारी नस्लों से भी वाकिफ़ हूँ क़याम क़यामत तक। मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हुजूर का भी ये दावा मौजूद है तारीख़ में, जिक्र कर चुका हूँ इससे पहले कि पैगंबर ने मिंबर से कहा था जो पूछना हो पूछ लो, और उसके बाद लोग खड़े हुए, फरमाइए मेरे वालिद का क्या नाम है? क्या जहन था, क्या जहनीत थी, क्या तहजीब थी, किस मुआशरे के अफराद थे? बहरहाल वो पैगंबर का मुअज्जज़ा, वो अली का मरतबा, ये हुसैन है। जैसे ही उसने कहा कबल इसके कि खुदा तुझे रसुआ करे, एतराफ़ कर ले, कहा नहीं मैं सच बोल रही हूँ, कल मैंने क्या कहा था, कल या परसों, सच आँखों से नज़र नहीं आता, मैं सच बोल रही हूँ। सच आँखों से नज़र नहीं आता, झूठ भी आँखों से उसी तरह नज़र नहीं आता जैसे शैतान नज़र नहीं आता। सच उसी तरह आँखों से नज़र नहीं आता जैसे फरिश्ते नज़र नहीं आते, झूठ उसी तरह आंखों से नजर नहीं आता जैसे शैतान नजर नहीं आता। लेकिन बहरहाल अब ये जुमला नहीं कहूँगा, इमाम अलैहिस्सलाम ने उस औरत को की तंबीह के बाद जब वो अपने झूठ पर अड़ी रही तो अब क्या किया, उस बच्चे की तरफ तवज्जो की, उस बच्चे की तरफ, और इमाम के हुक्म से वो बच्चा गोया हुआ। आप गौर फरमाएं ये कौन सी मंजिलत है, जो गहवारे में आगोश मादर में नौजायदा बच्चे को
گفتگو کرنے پر اور گواہی دینے پر مجبور کر دے. اور اس بچے نے فصیح و بلیغ زبان میں اعتراف کیا اور جو حقیقت حال تھی وہ بیان کی. اب میں پورا واقعہ ذکر نہیں کروں گا. مقام بیان میں یہاں پر جو شاہد ہے جس بات کی طرف اشارہ کرنے آئے کہ وہ یہ حسین ہیں علیہ الصلاۃ والسلام جو گہوارے میں چاہیں تو بچے کو بھی گویا کر دیں. اور اس طرح کے کتنے معجزات ہیں. بس جو علم الہی قدرت الہیہ اور دیگر صفات الہیہ کا اس طرح اپنے معجزات و کرامات میں اظہار کر کے مخلوق کو خالق کا علم حضوری عطا کرے وہی وہ ہو سکتا ہے جس کے ذریعے سے جس کے توسل سے جس کے توسط سے حقیقت کو سمجھا جا سکے. بس گفتگو تمام کر رہا ہوں. آج کی گفتگو یہیں تک. آج کی گفتگو یہیں تک. معصوم شناسی کا ذوق پیدا کیجیے. معصوم کیا ہوتا ہے؟ کیوں ہمارے دین میں اور ہمارے مذہب میں عصمت کی اہمیت ہے اور معصوم سے تمسک لازم ہے؟ آج ایسے افراد پیدا ہو گئے ہیں جو ائمہ کی عصمت پہ بحث کرتے ہیں. انہیں معلوم نہیں ہے کہ عصمت کتنی بڑی حقیقت ہے اور کتنی بڑی ضرورت. حسین معصوم ہے اور اسی لیے جب وقت پڑا توحید پر تو کوئی اٹھ کر سامنے نہیں آیا حسین کے علاوہ. اب اگرچہ یہ معجزہ تھا لیکن معجزہ جس ضمن میں ظہور پذیر ہوا تھا وہ واقعہ کچھ اور تھا. لیکن اجازت دیجئے کہ میں اپنے دو مصرے ذکر کروں. بہت پہلے ایک سلام کا مطلب میں نے گزارش کیا تھا میر انیس علیہ الرحمہ کی زمین میں کہ آواز اے سخن ہے کہاں سے کہاں تلک. البتہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آغوش مادر میں کلام کرنا ذہن میں رہے اور پھر سر مبارک حسین کا نوک نیزہ پر اور پھر اسے سنیں کہ آواز اے سخن ہے کہاں سے کہاں تلک گہوارے مسیح سے نوک سنہ تلک. آواز اے سخن ہے کہاں سے کہاں تلک گہوارے مسیح سے نوکے سنا تلک. جو بچوں کو گہوارے میں گویا کر دے اس کے لیے یہ شک بھی نہیں کرنا چاہیے کہ اس کا سر نیزے پہ کس طرح گفتگو کر سکتا ہے. آپ سب کی آنکھیں نم ہیں. اس لیے کہ یہ شب شب عاشور ہے. قیامت کی شب ہے. ایک شب عاشور میں کتنے حوادث گزرے کتنے واقعات گزرے. خود ان تمام واقعات پہ الگ ترتیب بالترتیب نظر ڈالیے تو خود ان واقعات کا ایک شب میں رونما ہونا حسین کے معجزات میں سے ہے. اور روز عاشورہ جتنے واقعات ترتیب کے ساتھ رونما ہوئے ہیں ان تمام واقعات پر ان کی تفصیل کے ساتھ نظر ڈالیے تو معلوم ہوگا یہ ممکن نہیں تھا. یہ تو معجزہ حسینی ہے. اب مجھ میں بھی سکت نہیں ہے کہ زیادہ دیر تک گزارش کر سکوں. بس دو تین مناظر. شب عاشور آقا حسین نے خطبہ دیا اصحاب کو جمع کر کے اور کہا کہ دیکھو کل 10 محرم ہے کل جمعہ ہے کل
ये सिर्फ और सिर्फ मेरे खून के प्यासे होंगे। तुम चाहो तो इस रात की तारीकी को पर्दा शब को अपने लिए गनीमत समझो। तुम जा सकते हो, मैं राजी हूँ। तुमने अब तक जो मेरा साथ दिया मैं खुश हूँ, मैं दुआ गो हूँ, मैं राजी हूँ। मैं अपनी बैत तुम्हारी गर्दनों से उतार लेता हूँ। और अगर तुम तन्हा जाते हुए शर्मिंदगी महसूस करो तो मेरे अहले बैत में से बनी हाशिम के बच्चों में से एक एक का हाथ पकड़ो और अपने साथ लेकर चले जाओ, इसलिए कि ये सिर्फ और सिर्फ मेरे खून के प्यासे। अजरुकुम अल्लाह। आका हुसैन ने जब ये खुतबा इरशाद फरमाया तो अब तारीख मुत्तफिक है इस पर कि सबसे पहले जो शख्सियत खड़ी हुई है वो हज़रत अबुल फ़ज़्ल अल अब्बास की शख्सियत। अबुल फ़ज़्ल क्या नाम है, क्या कुनियत है, क्या शख्सियत है। अबुल फ़ज़्ल, हज़रत अबुल फ़ज़्ल खड़े हुए, मुख्तसर लेकिन जाम तकरीर की, जिसका लुब लुबाब ये था, आका हम आपको छोड़कर चले जाएं किस दिन के लिए, आपके बाद हम जी कर क्या करेंगे। ऐसी यादगार और मुअस्सिर तकरीर की जिसकी गूंज कयाम कयामत तक बाकी रहेगी। उसके बाद असहाब का सिलसिला शुरू हुआ। हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर खड़े हुए, हजरत मुस्लिम इब्ने औसजा खड़े हुए, हजरत ज़ुहैर क़ैन। ये जुमला ज़ुहैर क़ैन का है जो कुछ अरसे पहले तक दूसरे गरोह के समझे जाते थे, लेकिन जब मासूम की मारिफत हासिल हो गई, जब हुसैन अलैहिस्सलाम को पहचान लिया, जब हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से हक को पहचान लिया, तो अब क्या फरमाया है, कहते हैं कि फर्जंदे रसूल ये एक ज़िंदगी क्या, अगर हम आपके साथ कत्ल किए जाएं, टुकड़े टुकड़े किए जाएं, फिर ज़िंदा किए जाएं, फिर कत्ल किए जाएं, फिर टुकड़े टुकड़े किए जाएं, फिर ज़िंदा किए जाएं, इसी तरह हमें 70 बार भी कत्ल किया जाए और ज़िंदा किया जाए तब भी आपका साथ नहीं छोड़े। ये ज़ुहैर क़ैन के जुमले हैं। अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा। बस ज़्यादा देर तक गुफ्तगू करने की अब सकत नहीं है और मेरी ख्वाहिश है कि ज़्यादा देर तक नौहा पढ़ें, आप मातम करें। आपके नौहे खुदा करे कि बीबी जहरा के दिल के जख्मों का मरहम बने। बहुत तफसीलात हैं शब आशूर। आका ने सबकी तकरीरें सुनी, सबको दुआएं दी और उसके बाद फिर तसर्रुफ़, फिर मुअज्जज़ा, फिर तसर्रुफ़। एक मरतबा कहा तुमने अपनी वफादारियाँ साबित कर दी, खुदा तुम्हें जजाए खैर दे। अब ज़रा अपने सर उठाओ, नज़र उठाओ, इरफ़ऊ रुउसकुम, अपने सर ऊपर उठाओ और अपने मकामात तो देखो। जो चीज़ मुल्हिदों को नज़र नहीं आती वो हुसैन दिखा देते हैं, इसलिए ये उन्वान कायम किया है हकीकत और हुसैन। हुसैन अलैहिस्सलाम ने बहिश्त में असहाब को उनके मकामात दिखाए, उन्होंने देखे, तो जिनके यकीन पहले से कामिल थे उन्हें अपने मकामात देखकर और मसर्रत हासिल हुई।
गुफ्तगुएं आगे बढ़ रही थी, उसी दरमियान हजरत इमाम हसन का नौनिहाल 13 बरस का बच्चा कासिम इब्ने हसन उठा और उसने कहा, अम्मू जान क्या कल जो लोग शहीद होंगे उस फहरिस्त में मेरा नाम भी है? मैं अर्ज कर चुका हूँ। आका ने पहले तो बच्चे से पूछा, बेटा मौत तुम्हें कैसी मालूम होती है? जनाब कासिम ने फरमाया, अहला मिन अल असल, शहद से ज़्यादा शीरी। बच्चे को दुआएं दी, प्यार किया और उसके बाद कहा, बेटा सुनो कल तुम्हारा नाम भी महज़रे शहादत में है। और वो नन्हा असगर जो आगोश मादर में, कल तो वो भी शहीद होगा बेटा। कासिम ये सुनकर तड़प गए और कहा, अम्मू जान क्या दुश्मन खैमगाह में आ जाएंगे? आज रुको मानो, क्या दुश्मन खयाम तक आ जाएंगे? अब मुझे नहीं मालूम, रवात ने तफसीलात नहीं बताई आका ने उस वक्त क्या कुछ फरमाया, मगर बुजुर्गों से ये जुमले सुनता आया हूं कि आका ने उस वक्त गालिबन ये फरमाया, बेटे कासिम नहीं, जब तक मैं जिंदा रहूंगा उस वक्त तो तक कोई खैमे में नहीं आ सकेगा, मैं इस बच्चे को खुद अपने हाथों पे लेकर जाऊंगा। अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह। ये सूरह इखलास के ज़िम्न में मजलिसें आपके सामने गुजारिश की, तो आज एक मिसरा जहन में आया जो ख़ास तौर से हज़रत अली असगर के ताल्लुक से था, कि इस किताब करबला का सूरह इखलास है। जिस तरह पूरे कुरान मजीद में सूरह कुल हुवल्लाह छोटा सा सूरह है, मगर कितना अहम सूरह है, कितना अहम सूरह है सूरह इखलास, सूरह कुल हुवल्लाह छोटा सा सूरह है। जिस तरह कुरान मजीद में सूरह इखलास है, इसी तरह किताब करबला में अली असगर सूरह इखलास की शबीह है। इस जमीन पर करबला मामूरे इखलास है, करबला ही दहर में नाजूरे इखलास है। और परवरदिगार तौफीक में इजाफा फरमाए, कुर्रतुल ऐन मेरे बेटे हसन ने, तीसरा मिसरा उनका है, चौथा मिसरा मेरा है, इसलिए मैंने उन्हीं का काफिया, उन्हीं का तखल्लुस इसमें बाकी रखा। इस ज़मीं पर करबला मामूरे इखलास है, इस ज़मीं पर करबला मामूरे इखलास है, करबला ही दहर में नाजूरे इखलास है। सूरे यासीन है अकबर, सूरे यासीन है अकबर, और असगर ए हसन इस किताब करबला का सूरह इखलास है। क्या आजमत है इस हुसैन के शीरखार फर्जंद की, जिसके लिए ये मशहूर है और आम तौर पर इसे एक शायराना मजमून समझा जाता है और शुआरा और खुतबा बराबर जिक्र करते हैं, मगर चूंकि इस चीज़ का ज़िक्र एक अज़ीम उशान फ़कीह और उसूली और फ़लसफ़ी और मुअल्लिम अख़लाक अल्लामा आयतुल्लाह नराक़ी ने अपने क़लम मुबारक से ज़िक्र किया है, इसलिए मैं ज़िक्र कर रहा हूँ कि ये हुसैन की वो निशानी है, हुसैन की वो आयत कुबरा है, किताब करबला का वो सूरह इखलास है, कि
जिसके गले पर जब तीर आके लगा है तो बच्चा मुस्कुरा दिया है। अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह। आका हुसैन के इस बच्चे की क्या क्या खसूसियतें हैं? कहते हैं बच्चा 3 दिन का भूखा प्यासा, करबला जैसे माहौल में, प्यास की शिद्दत में, जिसके माँ की छाती में दूध भी खुश्क हो चुका था, शीरे मादर भी खुश्क हो चुका था, उस वहशतनाक बन में बच्चा 3 दिन का भूखा प्यासा तकरीबन गशी की कैफियत में था, तकरीबन गशी की कैफियत में था। लेकिन आका हुसैन ने जब मैदान करबला में आवाज़ इस्तेगासा बुलंद की, हल मिन नासिरिन यंसुरुना, कोई है जो हमारी मदद करने वाला जो हमारी मदद करे, कोई नुसरत करने वाला है जो हमारी नुसरत करे, जैसे ही हुसैन की आवाज़ खैमे में आई तो बच्चा होश में आ गया, बच्चा बेदार हो गया, बच्चे ने तड़प के अपने आप को होमक के झूले से ज़मीन पर गिरा दिया। माँ आगे बढ़ी, फूफी आगे बढ़ी, जल्दी से बच्चे को उठाया, प्यार किया, सीने से लगाया, लेकिन ये अंदाज़ ऐसा था कि बिलक बिलक के बीबियाँ रोने लगीं। जब हुसैन के कानों में बीबियों के रोने की आवाज़ आई, हुसैन पलट के दर खैमा पे आए, अभी मैं ज़िंदा हूँ, रोने का क्या सबब है? अजरकुम अलल्लाह। बीबियों ने कहा, आका जैसे ही आपकी आवाज़ बुलंद हुई, हल मिन नासिरिन यंसुरुना, इस बच्चे ने अपने को झूले से गिरा दिया। कहा हाँ, लाओ मेरे बेटे को मेरे सुपुर्द कर दो। बच्चे को लिया, मैदान में आए, आपके सामने आपकी पलकों पे ये मनाजिर हैं, आप सुबह शाम मसाइब की रिवायतें सुनते रहते हैं, आप मरसिए नौहे सुनते रहते हैं, रिवायतों का इख्तलाफ है, मगर आका हुसैन बच्चे को लेकर मैदान करबला में आए और उसके बाद क्या फरमाया? अगर तुम्हारी निगाह में मैं गुनाहगार हूँ तो इस बच्चे का क्या कसूर है? यह प्यास से हलाक हुआ चाहता है, चंद कतरे पानी के इसे पिला दो। और उसके बाद खुद बच्चे की तरफ रुख करके कहा, बेटा तुम हुज्जत खुदा के फर्जंद हो, अपनी प्यास का इजहार खुद करो। बच्चे ने नन्हा सा मुरझाया हुआ चेहरा फौज की तरफ मोड़ा और सूखी हुई जबान होठों पे फिराई। कहते हैं ये मंजर देखकर फौज में इनकलाब बरपा हो, फौज में इनकलाब बरपा हुआ। कुछ ऐसे भी थे जो आमादा हुए कि इस बच्चे को पानी पिला देना चाहिए। बाज हजरात ने यह भी लिखा है कि आका हुसैन ने बच्चे को जमीन पर लेटा दिया, फिर उठा लिया। बाप का दिल है ना, एक तो बच्चा प्यासा है, बच्चा प्यासा है, बच्चा शीरखार है, बच्चा नहीफ है, लागर है, कमज़ोर है, और सरजमीन करबला किस कदर तपती हुई रेत है, वहाँ कैसे हुसैन बच्चे को छोड़ दें? लेटाया फिर उठा लिया, गोद में लिए हुए हैं। उधर जब उमर इब्न साद ने खुद अपने सिपाहियों को मुनकलिब होते हुए देखा तो एक मर्तबा कहा, तुम्हें क्या हो गया है? इक़्ता कलाम अल हुसैन, ख़ास तौर से हुरमुला को आवाज़ देकर कहा, हुरमुला हुसैन की गुफ्तगू मुनक़ते कर दे, हुसैन का कलाम मुनक़ते कर दे, हुसैन की हुज्जत मुनक़ते कर दे। हुरमुला ने तीर का गुलूए असगर का निशाना लिया, तीर रिहा किया, तीर आया। मैं तफसीलात गुजारिश नहीं कर सकता, ये रिवायतों में है, ये वो शकी था, ये वो पहलवान था, ये वो तीर अंदाजी में मशाक था, जिसका तीर कभी ख़ता नहीं होता था, लेकिन पहला तीर निशाने पे नहीं लगा, दूसरा तीर निशाने पे नहीं लगा, तीसरा तीर निशाने पर लगा, और इस तरह लगा कि बच्चा बाबा के गले में हमायल होकर रह गया।
सूखे हुए गले से चंद कतरे लहू के टपके, क्या अंदाज है, क्या अंदाज है। हुसैन ने हाथों में लिया, चुल्लों में लिया, चेहरे पे मला, बेटे इसी अंदाज से मैं नाना रसूलुल्लाह के पास जाऊं। अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह। हाँ, रोइए और बुलंद आवाज से गिरिया कीजिए, मातम कीजिए और बेख्तियार मातम कीजिए। हुसैन का हक है हमारी गर्दनों पर। और वो जुमला कह दूं जो अक्सर कहता रहा हूं, अगर आप मातम नहीं करेंगे, आप नौहा नहीं करेंगे, आप अश्काफशानी नहीं करेंगे, तो फिर आसमान से खून के कतरे बरसेंगे। दरख्तों की शाखें मातम करेंगी, जर्रा जर्रा गिरिया करेगा। हुसैन का गम है, ये जहरा का गम है। शबे आशूर है, शबे आशूर है, तस्करा खत्म कर रहा हूं। कल आशूर, तवज्जो रखिएगा, एक दूसरे को मुस्कुरा के ना देखिएगा, एक दूसरे को तहियत में पुरसा दीजिएगा। हुसैन का, हुसैन अलैहिस्सलाम का पुरसा दीजिएगा। इस पुरसे का सवाब कहीं ज्यादा है उस सवाब से जिसकी जस्तजू में आप रहते हैं। बस बस, हुर्मत आशूरा बरकरार रहे। आशूरा की गमंगेजी आपकी तरफ से इसमें कम रंगी ना होने पाए। बस, असगर का खून आका के चेहरे पर है, असगर का गला बाजू के साथ पेवस्त है, असगर के नन्हे नन्हे हाथ हुसैन के गले में है। मगर क्या हुसैन का सब्र है। मैं रिवायत पढ़ चुका हूं कल, वो हुसैन जो जनाब अली अकबर के सीने से खून का फव्वारा देखकर सीने पे हाथ रख के और बाहों में अकबर को लेकर लेट गए और जैनब को सहारा देना पड़ा आवाज देकर, भैया हुसैन। और जैसे ही जैनब ने आवाज दी, हुसैन ने गोया अपनी ताकत जमा कर ली। लेकिन आज असगर का लाशा इस तरह लेकर हुसैन के कदमों में कोई इज़्तिराब नहीं आए। हुसैन आगे बढ़ रहे हैं, फिर पीछे हट रहे हैं। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह। मासूम के एक एक अमल में हिकमतें हैं। इस तरह इस अजीम मुसीबत को महफूज किया है कि हुसैन की यह आवाज कयाम कयामत तक गूंजती रहेगी और हमें और आपको यह सआदत मिलती रहेगी कि अमल आशूर के जिम्न में इस अमल को दोहराते रहें। और बस आखिरी फकरा, हुसैन सात मरतबा आगे बढ़े, सात मरतबा पीछे हटे। हुसैन इमाम हैं, हुसैन हुज्जत हक हैं, हुसैन इंसान कामिल हैं, हुसैन वलीउल्लाह अलआज़म हैं अपने वक्त में। हुसैन सब्र का आखिरी हवाला है। हुसैन बच्चे को लेकर आए, लेकिन किसके पास लेकर आ रहे हैं? दरे खैमा पे सब बीबियां हैं, उनके साथ रबाब भी खड़ी हुई है, असगर की माँ रबाब। इसीलिए मैं कहता हूँ रबाब से क्यों मोहब्बत थी ख़ास हुसैन को। रबाब का इरफान, रबाब की मारिफत, रबाब की लिल्लहियत, रबाब भी वलीयतुल्लाहिल उज़्मा है। जब बच्चा आया, कोई शौहर से शिकवा नहीं है, गिला नहीं है, ये नहीं कहा मेरे सरदार आका हुसैन आप तो बच्चे को पानी पिलाने के लिए ले गए थे, मैं ये क्या देख रही हूँ, गिला नहीं,
शिकवा नहीं, बस हुसैन आए, दामन अबा का हटाया, माँ के सामने पेश कर दिया। तारीख निगारो देखो, चश्मे फलक देख, हुसैन का सब्र और रबाब का सब्र। बस रबाब ने कहा बुनैया अब इसलू का युनहार, मेरे बच्चे, मेरे लाल, मेरे बेटे क्या तुझ जैसे भी सबा किए जाते। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़ान बिक़वाइही व तस्लीमन लिअम्रिह, मातम हुसैन।